Hello everyone, welcome back. Welcome to my channel Excel Your Economics. In today's video, we are going to start with the comparison of sector with GDP and employment. That is the chart in your book NCERT which we are going to follow. According to the chart, as we all know that GDP of the country is playing important role in the contribution of the overall income of the nation, in which these three sector like primary, secondary and tertiary, they all play significant role. In my previous video, I have already informed you about how these three sectors are contributing and what are the historical changes in these three sector, how service sector nowadays emerged as a significant sector in all over the world. So now there is a need to compare the role and performance of these three sectors in GDP and employment. So before we start, those who are new on my channel, please do like, share and subscribe it, and also press on bell icon so that you can get time to time notification. So here we start. As we all know that in country like India, why there is an increasing importance of tertiary sector. Tertiary sector ki jo day by day importance increase ho rahi hai, wo kyun hai, kis karan se hai, that we need to understand. For this, we have some point. Here it can be seen. Over the last decades, it has been realized that tertiary sector become a largest producing sector in India, replacing many primary and secondary sector. There are many reasons behind it. The first reason is here is taken into the consideration, that is, in any country, several services such as hospital, educational institution and post services at sector are considered as basic service. क्योंकि हमें पता है कि जैसे जैसे हम primary और secondary sector से ज़्यादा फास्टर ग्रोथ कर रहे हैं, उसके प्रोडक्शन को इधर से उधर या एक देश जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए हमें कई की सर्विसेज की ज़रूरत पड़ती है. तो सर्विस सेक्टर ने सारी एडवांस कंट्रीज़ में अपने आप ही ऑटोमेटिकली अपनी जगह बना ली, एंड द डिमांड फॉर हॉस्पिटल, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस, पोस्ट सर्विसेज एट दिस सेक्टर आर एक्चुअली इंक्रीजेज एज द बेसिक रिक्वायरमेंट फॉर द कंट्री. तो गवर्नमेंट की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बन गई कि वो एजुकेशन सेक्टर, हॉस्पिटल्स, इन सब को ओपन करे और टाइम टू टाइम इनमें चेंजेस लाते रहे, तो इनका एडवांसमेंट करने के लिए सर्विस सेक्टर ऑटोमेटिकली बढ़ने लग गया. द डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्री लीड टू डेवलपमेंट ऑफ जनरल डिमांड ऑफ सर्विसेज लाइक ट्रांसपोर्ट, ट्रेड, स्टोरेज एंड ऑटोमेटिकली जनरेटेड द डिमांड फॉर सर्विस सेक्टर. Along with this, as income level rises, certain section of the people start demanding outside, yani restaurant jana, bahar ghumna firna, shopping karna, private hospitals hona, private school hona, professional training hona, in sab ki demand bhi automatically increase hone lag gayi. To humne ye dekha ki kis tarah se tertiary sector ki importance over the year change hone lagi. और ये अपने आप change नहीं हुई, इसके लिए हमने जब agriculture sector और industrial sector को advance किया, तो ये demand जो एजुकेशन, हॉस्पिटल और ट्रेनिंग सेंटर्स की बढ़ी, वो ऑटोमेटिकली बढ़ गई, जिसकी वजह से ये सेक्टर अपने आप ही ग्रो कर गया और गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी इस सेक्टर में बढ़ती चली गई. इसके साथ साथ एग्रीकल्चर इंडस्ट्रियल सेक्टर के प्रोडक्शन को एडवांस करने के लिए, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए हमें स्टोरेज, ट्रेडिंग, ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत पड़ी, तो इसने ऑटोमेटिकली सर्विस सेक्टर को एडवांस कर दिया, उसकी इंपॉर्टेंस को रियलाइज़ करवाया हमारी इकोनॉमी में. विद द न्यू डिमांड ऑफ दिस सेक्टर, इट हैज़ ऑल्सो रियलाइज़ कि अब साथ साथ इन सब चीज़ों के लोगों को एंटरटेनमेंट भी चाहिए, शॉपिंग भी करना है, बाहर भी घूमना है, आउटिंग्स भी है, तो कई सारी चीज़ें और इमर्ज होती गई और न्यू एरा सर्विस सेक्टर का इंट्रोड्यूस हो गया. तो इस तरह से डे बाई डे सर्विस सेक्टर की इम्पॉर्टेंस बढ़ती चली गई. अलॉन्ग विद द डिमांड ऑफ सर्विस सेक्टर राइजेस, द डिमांड फॉर इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी हैव बिकम इम्पॉर्टेंट एंड असेंशियल एज अ पार्ट ऑफ इकोनॉमी. दैट्स ट्रू. जैसे जैसे हमारे पास प्राइवेट हॉस्पिटल, प्राइवेट स्कूल्स, इन सब की बड़ी, वैसे वैसे ही डिमांड फॉर कम्युनिकेशन एंड टेक्नोलॉजी हैज़ ऑल्सो बी इनक्रीज. तो वो हमारी इकोनॉमी का एक असेंशियल पार्ट बन चुका है. हमें पता है कि इंडिया इज़ द थर्ड लार्जेस्ट नॉलेज इकोनॉमी, आईटी इकोनॉमी, क्योंकि हमारी कंट्री में
बहुत ज़्यादा सॉफ्टवेयर और इन सब का यूज़ होता है। तो आईटी के सेक्टर में हमारी कंट्री काफ़ी एडवांस है एंड दिस इज़ ऑल बिकॉज द एडवांसमेंट ऑफ सर्विस सेक्टर। हाउ एवर नॉट ऑल द सर्विस सेक्टर इज़ ग्रोइंग इक्वली वेल। हम ये भी नहीं कह सकते कि सारे सर्विस सेक्टर इक्वली यहाँ पे ग्रो कर रहे हैं। वन एंड देयर आर लिमिटेड नंबर ऑफ सर्विस सेक्टर डैट एम्प्लॉय हाईली स्किल्ड एंड एजुकेटेड वर्कर्स। दिस इज़ द एक्चुअली अ लिमिटेशन ऑफ सर्विस सेक्टर बिकॉज वी नो ड्यू टू द एडवांसमेंट ऑफ दिस सेक्टर वी हैव रियलाइज द इम्पॉर्टेंस ऑफ दिस सेक्टर अलॉन्ग विथ फ्यू एरियाज ऑफ सर्विस सेक्टर इज एक्चुअली गिविंग इम्पॉर्टेंस टू द एम्प्लॉयमेंट लेवल विच इज़ कम्बाइंड विथ स्किल्ड एंड एजुकेटेड वर्कर। मीन्स जो अनएजुकेटेड हैं, जो लेस स्किल हैं, जो लेस ट्रेनिंग हैं, उनको प्रॉपर सर्विसेज यहाँ पर नहीं मिलती, प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलता। इसका मतलब ये एरिया अभी भी हाईली स्किल्ड और एजुकेटेड वर्कर को ही एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करते हैं। फॉर दिस रीज़न कि सर्विस सेक्टर में ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट रेशियो हमें देखने को नहीं मिलता, इसलिए अभी भी वर्कफोर्स प्रेशर जो है वो एग्रीकल्चर में ज़्यादा दिखाई देता है, क्योंकि सर्विस सेक्टर में काम करने के लिए लोगों को स्किल्ड और नॉलेज होना बहुत ज़रूरी हो जाता है। एट दी अदर हैंड देयर आर वेरी लो वर्कर इंगेज इन सर्विस सेक्टर सच एज स्मॉल शॉपकीपर, रिपेयर पर्सन, ट्रांसपोर्ट पर्सन। मतलब छोटे लेवल पे लोग काम कर रहे हैं और अपनी सर्विसेज रेंडर कर रहे हैं इकोनॉमी में। दीज पीपल बेयरली मैनेज टू अर्न लिविंग एंड येट दे परफॉर्म दीज सर्विसेज बिकॉज नो अल्टरनेटिव अपॉर्चुनिटीज फॉर वर्क आर अवेलेबल टू दैम। यानी ये जो लोग हैं स्मॉल शॉपकीपर एंड ऑल, दे आर वर्किंग बट क्योंकि इनकी इकोनॉमिक लेवल इतना पुअर होता है कि ये अपने आप को सस्टेन करने के लिए, अपनी लिविंग को सस्टेन करने के लिए इस तरह के काम कर रहे हैं, अपनी सर्विसेज दे तो रहे हैं बट इसके बदले उनको बहुत ही कम इनकम मिलती है। फॉर दिस रीज़न दिस सर्विस इज नॉट प्रोवाइडिंग बेटर अपॉर्चुनिटी टू वर्क। सो दिस इज़ हाउ वी नीड टू अंडरस्टैंड कि सर्विस सेक्टर भले ग्रो कर रहा है लेकिन एम्प्लॉयमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से इसका कॉन्ट्रीब्यूशन देखें तो बहुत कम है बिकॉज इसमें स्किल और ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट ये जो हर किसी के पास नहीं होती और वो छोटे लेवल पे काम करते हैं जिसकी वजह से उनकी इनकम और उनका लिविंग स्टैंडर्ड ज़्यादा बेटर नहीं हो पाता क्योंकि उनके लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बहुत कम है। मूविंग टू द नेक्स्ट, नाउ वी आर गोइंग टू कंपेयर GDP एंड थ्री सेक्टर्स विद द पिक्चर एंड यू ऑल कैन सी इन द डायग्राम। इफ़ वी कंपेयर इंडियन इकनॉमी वी कैन सी इन द ओल्डर टाइम प्राइमरी सेक्टर, यू कैन सी हेयर दिस इज प्राइमरी सेक्टर, यू कैन सी इन दिस कॉम्बिनेशन इन 1973 टू 74 प्राइमरी सेक्टर वॉज कॉन्ट्रीब्यूटिंग मोर टूवर्ड्स GDP इन इनकम रेशियो। बट when we grow, when we come to 2013 and 14, it can be seen that situation get reverse. In 2013, as it can be seen that service sector is contributing more towards GDP, you can see the ratio here. Now the contribution made by service sector is large compared to primary sector. It is primary and secondary sector, and primary sector is now least contributing towards GDP of the country. You can see here, when we are comparing all together GDP of the country overall, so we have seen that increase in the GDP has there compared to 1973 to 74. But then also we have seen the difference between primary and tertiary sector. पहले primary sector ज़्यादा contribute कर रहा था but अब tertiary sector ज़्यादा contribute कर रहा है GDP में। अब इसी comparison को हम percentage share में भी check करेंगे। For this comparison of three sector and GDP share in percentage, you can see here what is actually happening. In the picture given here, it has been realized that the percentage share of service sector has increased over the year from 1973-74 to 2013-14. You can see the picture available here. Earlier primary sector was contributing towards 40% of the GDP to the country. यानि GDP में 40% contribution किसका था? Primary sector का था, agriculture sector का था। और वही sector कितने percentage पे पहुँच गए 2013-14 पर? About 10-13%. You can see here कितना कम ratio रह गया हमारे agriculture sector का। यानि 1973 से 74 से लेकर के 2013-14 तक प्राइमरी सेक्टर का रेशो कंट्रीब्यूशन टू GDP इन परसेंटेज डिक्लाइन हो गया और उसी साथ हम देखें तो टर्शरी सेक्टर का रेशो जो है परसेंटेज फॉर्म में बढ़ गया एंड इट इज़ मोर देन 50
परसेंट। तो जो सर्विस सेक्टर है वो आज के टाइम में मोर देन 50% जीडीपी में कंट्रीब्यूट कर रही है। सो दिस इज़ हाउ द सर्विस सेक्टर हैज़ परफॉर्म सिग्निफिकेंटली एंड ड्रास्टिकली इन आर कंट्री इन प्रोवाइडिंग जीडीपी शेयर एंड द इनकम टू द कंट्री। वेल इन एम्प्लॉयमेंट लेवल वी हैव सीन ऑलरेडी बिकॉज दिस सेक्टर रिक्वायर्ड मोर स्किल, फॉर दिस रीजन एम्प्लॉयमेंट हैज़ नॉट बी जनरेटेड एज मच एज जीडीपी हैज़ जनरेटेड थ्रू दिस सेक्टर। मूव इन कंपेरिजन ऑफ द चार्ट गिवन इन योर एनसीईआरटी, दैट इज अगेन टॉकिंग अबाउट द एम्प्लॉयमेंट एंड द कंपेरिजन विथ थ्री सेक्टर। हम वापस अब क्या कंपेयर करें, एम्प्लॉयमेंट को। नाउ यू कैन सी द रेशो इन 1970-78 एग्रीकल्चर अलोन वॉज कॉन्ट्रीब्यूटिंग 71% वर्क फोर्स पार्टिसिपेशन। यानी एग्रीकल्चर से, यानी प्राइमरी सेक्टर से, अलाइड एक्टिविटी से प्राइमरी सेक्टर की अकेले 71% वर्क फोर्स इंगेज था। किसमें? प्राइमरी सेक्टर में। इतने ज़्यादा लोगों को ये काम प्रोवाइड कर रहा था, जहाँ उसी समय पर सर्विस सेक्टर 18% लोगों को काम प्रोवाइड कर रहा था और 11% सेकेंडरी सेक्टर कर रहा था। बट ये सिनेरियो चेंज हुआ। दिस द लेटेस्ट डेटा है गिवन हेयर इन द एनसीईआरटी इज रिलेटेड टू 2017 and 18। तो जब ये डेटा चेंज हुआ, जब ये पीरियड चेंज हुआ 77 से 17-18 तक, हम देखें तो ऑलमोस्ट कितने साल हो गए। इफ़ यू कैन सी इट इज़ ऑलमोस्ट 40 ईयर्स। तो इस 40 ईयर्स में ऑलमोस्ट क्या चेंज देखने को मिला कि 40 सालों में वर्क फोर्स पार्टिसिपेशन इंक्रीज तो हुआ भाई। टर्शरी सेक्टर में 18% था जो इंक्रीज होकर 31 बना, सेकेंडरी सेक्टर में 11% था जो 25% बना, और जो प्राइमरी सेक्टर उसमें 71% था जो 44% पे आ गया, यानी डिक्लाइन हो गया। वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन डिक्लाइन हुआ, इसका मतलब एम्प्लॉयमेंट का जो सिनेरियो है वो प्राइमरी सेक्टर से शिफ्ट होके कहाँ पहुँच गया, सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर पे। लेकिन फिर भी जो पिक्चर यहाँ दिखाई दे रही है वो ये कह रही है कि प्राइमरी सेक्टर आज भी ज़्यादा वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन बियर कर रहा है, यानी आज भी ज़्यादा लोग प्राइमरी सेक्टर पे ही डिपेंड हो रहे हैं। रीज़न इज़ क्योंकि जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर में वो बहुत लिमिटेड हैं। एम्प्लॉयमेंट की स्किल्ड रिक्वायरमेंट होती है, इसलिए लोग ज़्यादा काम कर नहीं पा रहे हैं वहाँ पर, इसलिए वो कहाँ रिमेन ज़्यादातर हैं अभी भी प्राइमरी सेक्टर पे। सो दिस इज़ हाउ द पिक्चर हैज़ बीन चेंज इन ऑल दीज 40 ईयर्स। सो इट इज़ वी आर कंपेयरिंग हेयर कि 40 सालों में वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन बढ़ा ज़रूर है दोनों सेक्टर में, सेकेंडरी और टर्शरी में, बट फिर भी एग्रीकल्चर सेक्टर में अभी भी ज़्यादा वर्कफोर्स काम करती है। इसका क्या कारण हो सकता है, ये क्यों हो रहा है हमारी इकोनॉमी में, इसको समझने के लिए हम इसको रिजल्ट को एनालाइज करेंगे। आपकी बुक में भी ये गिवन है अगर आपने देखा हो प्रॉपरली, सो इट इज़ क्लियरली मैंशन देयर, वी आर गोइंग टू डिस्कस ओवर इट। द रिजल्ट सेज हेयर On the basis of these analysis, it has been found that in spite of development of service sector, more people are working in agriculture, which is more than the requirement. More than the requirement. यानी ज़रूरत से ज़्यादा लोग इस सेक्टर में काम कर रहे हैं। इतनी इस सेक्टर में ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ इतने लोग ज़्यादा काम करते हैं। So even if you move a few people out of the production, will not get affected. यानी कि अगर इस production से मैं अगर 2-4 लोगों को बाहर निकाल भी दूं, तो भी इसके प्रोडक्शन लेवल पे कोई असर नहीं आता। इसको कैसे समझना है, लाइक ये एग्रीकल्चर लैंड है, इस पर अगर एक फार्मर, ये पीस ऑफ लैंड है, इस पर 2-3 फार्मर काम कर रहे हैं तो भी वही प्रोडक्शन होगा। अब इस पर पूरी फैमिली मिलके भी काम करेगी तो भी वही प्रोडक्शन होगा। मीन्स अननेसेसरी एग्रीकल्चर में इतने ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं जिसकी उनको रिक्वायरमेंट नहीं है, मोर देन दी रिक्वायरमेंट। इसलिए अगर इसमें से कुछ लोग बाहर चले भी गए तो इसके प्रोडक्शन पे कोई इफेक्ट नहीं आने वाला है। इन अदर वर्ड्स, वर्कर इन एग्रीकल्चर सेक्टर आर अंडर एम्प्लॉयड। इसलिए वर्कर जो होते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में वो रिमेन अनएम्प्लॉयड रहते हैं, क्योंकि वो ज़रूरत से ज़्यादा वहाँ पे काम कर रहे हैं। उतनी वहाँ ज़रूरत नहीं होती, उससे ज़्यादा लोग काम करते हैं, तो ओवरऑल प्रोडक्शन पे कोई इफेक्ट तो आना नहीं है, इसलिए उनकी इनकम पे भी कोई इफेक्ट नहीं आता। एंड इट कैन बी सेड दैट इट इज़ डिस्गाइज टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। तो हम इस टाइप के अनएम्प्लॉयमेंट को या इस टाइप के एम्प्लॉयमेंट को डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं, क्योंकि जितने लोगों की ज़रूरत है उससे ज़्यादा काम कर रहे हैं, लेकिन प्रोडक्शन पे कोई असर नहीं पड़ रहा, इनकम पे कोई असर नहीं आ रहा, यानी इनकम बढ़ भी नहीं रही है ज़्यादा लोगों के आने से। इसका मतलब जो एक्स्ट्रा लगे हुए हैं
उनके होने ना होने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ना, और उनकी इनकम है ही नहीं। इसका मतलब वो लोग कैसे हैं, अंडर एम्प्लॉयड हैं। और इस तरह के अनएम्प्लॉयमेंट को हम कहते हैं डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट। सो हेयर इज़ द डेफिनेशन, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट मीन्स अंडर इज हेडिंग इन द कॉन्ट्रास्ट टू समवन हु डज नॉट हैव अ जॉब एंड इज़ क्लियरली विजिबल एज अनएम्प्लॉय, यानी उसके पास काम नहीं है। अब मैं इसको कैसे समझना है आप देखिए, अगर आपके लैंड पर सिर्फ 5 लोगों की ज़रूरत है, कितने लोगों की, सिर्फ 5 लोगों की ज़रूरत है, बट उस लैंड पर 5 से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, राइट। सपोज़ ये लैंड है, हम यहाँ पे एक एग्जांपल देखते हैं पहले, तो सपोज़ ये हम ले रहे हैं, यहाँ पर एक लैंड है, उस पर ज़रूरत है सिर्फ 2 लोगों की, 2 फार्मर्स की, पर फैमिली में 5 मेंबर्स हैं, तो पांचों मिलके इसमें काम कर रहे हैं, तो पांचों के यहाँ काम करने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यानी वो 5 जो 3 एक्स्ट्रा लग गए हैं, उनके होने से इस प्रोडक्शन पे कोई असर नहीं आने वाला, एंड ओवरऑल वो 3 एक्स्ट्रा जो हैं वो अनएम्प्लॉयड ही रहेंगे, एंड दैट टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट इज़ कॉल्ड डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। सो दिस इज़ वॉट वी हैव टू अंडरस्टैंड कि एग्रीकल्चर सेक्टर में प्रेशर है, बहुत ज़्यादा है। इससे रिलेटेड एक स्टोरी आपकी बुक में दी हुई है, दैट इज़ रिलेटेड टू द स्मॉल फार्मर लक्ष्मी विच इज़ ओइंग 2 हेक्टेयर अनइरीगेटेड लैंड, डिपेंडेंट ऑन मानसून, रेन पे डिपेंडेंट है, क्रॉप्स ग्रो करते हैं ज्वार एंड अरहर, और पूरे 5 मेंबर यानी पूरी फैमिली मिलकर उस प्लॉट को कल्टिवेट करती है पूरे साल में, और इतना काम करने के बाद भी, इतना वर्कफोर्स उसमें होने के बाद भी, उनके जो एक्चुअली इनकम आनी चाहिए वो इनकम उतनी नहीं आती। यानी पांचों के काम करने के बाद पांचों के एवरेज इनकम निकाली जाए तो इनकम उतनी नहीं है। इसका मतलब जो 2 लोग मिलके कमा रहे थे वही 5 लोग मिलके कमा रहे हैं, तो वो जो 3 एक्स्ट्रा लगे हुए हैं उस टाइप के एम्प्लॉयमेंट को हम बोलते हैं अंडर एम्प्लॉयमेंट और डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, राइट। नाउ सपोजिंग कि अगर लक्ष्मी का लैंडलॉर्ड आ जाए और वो उससे कहे कि सुखाराम कि हम तुम्हारे में से कुछ लोगों को हायर करके ले जाते हैं अब तुम्हारी फैमिली से, और तुम मेरे लैंड पे आके काम करो, तो इससे क्या एडवांटेज हुआ लक्ष्मी की फैमिली को, कि जो 5 लोग एक्स्ट्रा वहाँ पे काम कर रहे थे अननेसेसरी, तो वहाँ से कुछ लोगों को बेटर अपॉर्चुनिटी मिल गई, वो दूसरे की फार्म पे जाके काम करेंगे, लैंडलॉर्ड की दूसरी फार्म पे जाके काम करेंगे, और उनको क्या मिल जाएगी, एक एक्स्ट्रा इनकम मिल जाएगी जो उनको पहले नहीं मिल रही थी, तो इसका मतलब उनको यहाँ फ़ायदा हो जाएगा। फॉर दिस रीज़न उनकी जो फैमिली की इनकम है वो एक्स्ट्रा इनकम उनको वेजेस फॉर्म में मिल जाएगी, तो इससे उन 5 लोग जो डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट फेस कर रहे थे वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, और 2 लोगों के बाहर निकलने से भी उस प्लॉट से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, प्रोडक्शन सेम ही रहेगा, प्लस उनकी फैमिली की इनकम अर्निंग्स बढ़ जाएगी, यानी उस प्लॉट से जो वो ऑलरेडी कर रहे थे उससे उनकी इनकम आ जाएगी, अलॉन्ग विथ क्योंकि लैंडलॉर्ड भी उनको अपॉर्चुनिटी दे रहा है काम करने की, उससे भी उनको इनकम आ जाएगी, तो इस तरह से ओवरऑल उसकी फैमिली की इनकम बढ़ जाएगी बिकॉज दे फाइंड देयर जॉब इन अनादर फील्ड ऑल्सो। तो एग्रीकल्चर से जो एक लैंड पे प्रेशर था वो डिक्रीज हो जाता है। और ये सिनेरियो सिर्फ हम इस स्टोरी में लक्ष्मी और सुखाराम की नहीं देख रहे हैं, हम यहाँ देख सकते हैं कि हमारी कंट्री में भी जो लाखों फार्मर्स हैं वो इसी तरह से हमारी कंट्री में सर्वाइव कर रहे हैं। लक्ष्मी जैसे एक फार्मर नहीं है, लाखों फार्मर्स हैं हमारी कंट्री में जो एक छोटे पीस ऑफ लैंड पे पूरी फैमिली काम करती है, प्रोडक्टिविटी रिमेन लो रहती है, और डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट ये लोग फेस करते हैं। तो हमें ज़रूरत है कि हम इतना प्रेशर ऑफ एग्रीकल्चर पर जो एम्प्लॉयमेंट का है उसको हटाएँ, उसको शिफ्ट करें एग्रीकल्चर से सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर की तरफ, जिससे वर्कफोर्स का पार्टिसिपेशन रेशो भी बराबर आए और बेटर अपॉर्चुनिटी भी मिले, और इनकम एंड लिविंग स्टैंडर्ड एग्रीकल्चर सेक्टर में लगे लोगों का भी इम्प्रूव हो जाए। तो फैमिली की इनकम बढ़ेगी तो डेफिनेटली क्या होता है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ता है। तो ज़रूरत है कि हमें एक शिफ्ट लेकर आना है एग्रीकल्चर सेक्टर से सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर की तरफ, सो दैट वी कैन रिमूव द प्रॉब्लम ऑफ डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट फ्रॉम एग्रीकल्चर। हमें पता है कि डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट जनरली यहीं पाई जाती है, सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर में, तो इसके लिए ही हमें बहुत स्टेप्स लेने हैं, कई और चीज़ें ढूंढनी हैं, ऑप्शंस ढूंढने हैं, लाइक अगर हम इनको एम्प्लॉयमेंट एज अ पेंटर, प्लम्बर, रिपेयर पर्सन एंड अदर डूइंग और जॉब्स में दे दें तो इनको अदर अल्टरनेटिव मिल जाएंगे इनकम सोर्सेज के, और ये एग्रीकल्चर सेक्टर से अपना वर्कफोर्स प्रेशर रिड्यूस कर देंगे, जिससे एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी भी बढ़ जाएगी, क्योंकि एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी हम कंपेयर कैसे करते हैं, जितना वर्कफोर्स है उसके अकॉर्डिंग।
अगर ज़्यादा आदमी लगा और प्रोडक्शन उतना का उतना ही है तो उससे फ़ायदा क्या होगा, किसी को इनकम बराबर मिलेगी नहीं और कोई ना कोई रिमेन आइडल वहाँ पे काम करता रहेगा। तो इस सिचुएशन से बचने के लिए इनके लिए अदर ऑप्शन खोलने ज़रूरी हैं सो दैट ये अपनी एक्स्ट्रा इनकम भी कमाए और साथ में साथ अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बेटर कर सकें। सो हाउ दिस प्रॉब्लम कैन बी सॉल्व्ड एंड हाउ गवर्नमेंट कैन क्रिएट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी इन अदर सेक्टर्स एंड इन अदर फील्ड, फॉर दिस वी विल स्टडी द नेक्स्ट सेगमेंट इन द नेक्स्ट वीडियो। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड वॉट वी हैव डिस्कस टुडे इन टर्म्स ऑफ GDP एंड एम्प्लॉयमेंट शेयर थ्रू दीज थ्री सेक्टर, एंड वी हैव रियलाइज दैट GDP इज बाय सर्विस सेक्टर इन द इकनॉमी, वाइल एम्प्लॉयमेंट लेवल इज स्टिल हाई इन एग्रीकल्चर सेक्टर और प्राइमरी सेक्टर। इट इज़ जस्ट बिकॉज ऑफ डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, बिकॉज ऑफ लैक ऑफ स्किल एंड नॉलेज पीपल आर अनेबल टू फ्रॉम एग्रीकल्चर टू सेकेंडरी एंड टर्शरी सेक्टर। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वी नीड टू क्रिएट मोर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, फॉर दिस वी विल स्टडी द नेक्स्ट सेगमेंट। सो विल मीट इन अ नेक्स्ट वीडियो, टिल देन बाय बाय।